من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا صدق الله العلي العظيم. میرے دوستو, سورہ کاف کی یہ آیات ہیں کہ جس میں اللہ جل جلالہ ارشاد فرماتے ہیں نحن نقص, ہم بیان کریں گے علی کا آپ کے سامنے نبأهم, ان کی خبر, ان کا قصہ, یعنی اصحاب کہف کا قصہ بالحق ٹھیک ٹھیک بیان کریں گے. ہم آپ کے سامنے اصحاب کہف کے قصے کو ٹھیک ٹھیک بیان کریں گے. انہم فتیتن, کہ یہ چند نوجوان تھے, آمنوا بربہم, جو اپنے پروردگار پر ایمان لے آئے, وزیدناہم ہدا, اور ہم نے ان کو ہدایت میں اضافہ عطا فرمایا, وربطنا علی قلوبہم, اور ہم نے ان کے دلوں کو مضبوط بنا دیا. یاد کرو اس وقت کو کہ جس وقت وہ کھڑے ہوئے, پھر انہوں نے کہا کہ ہمارا پروردگار تو وہ ہے جو آسمانوں اور زمینوں کو پیدا کرنے والا ہے, لن ندعو من دونہ, ہم ہرگز اس کے سوا کسی اور کو نہیں پکاریں گے. اگر ہم اللہ کے تعالیٰ کے ما سوا کسی اور کو پکاریں, لقد قلنا, اگر ہم کسی اور بت کی پوجا کریں, اذن شططا, تو اس وقت تو ہم نے بہت بےہودہ بات کی. فرمایا ہا اولا, یہ ہماری قوم ہے, اتخذوا من دونہ آلہا, کہ جنہوں نے اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر کئی معبود بنا رکھے ہیں, لولا یأتون علیہم بسلطان بین, اگر یہ اپنی بات میں سچے ہیں تو کیوں نہیں لے آتے کوئی کھلی دلیل کہ اللہ کے ماں سوا اور بھی خدا ہیں, فمن اظلم ممن افترى على الله كذبا, اس سے بڑا ظالم کون ہو سکتا ہے جو اللہ پر جھوٹ باندھے. یعنی اللہ کی ذات کے ماں سوا کسی اور کو خدا ٹھہرانا, یہ اللہ کی ذات پر جھوٹ بولنے کے مترادف ہے. اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جھوٹ تو ویسے ہی گناہ ہے, اور کوئی میری ذات پر جھوٹ بولے تو اس سے بڑا ظلم کیا ہو سکتا ہے. فمن اظلم ممن افترى, تو میرے دوستو یہاں اگر ہم غور و فکر کریں کہ پیچھے چند آیات کے اندر اللہ تعالیٰ نے اصحاب کہف کے واقعے کو خلاصے کے طور پر بیان کر دیے, بغیر تفصیل کے چند آیات میں اجمالی طور پر اللہ تعالیٰ نے پچھلی آیات میں ہم حسبت ان اصحاب الکہف جو ہم سن چکے ہیں, اور یہاں سے اللہ تعالیٰ تفصیلی قصہ شروع کر رہے ہیں, تفصیلی قصہ بیان کر رہے ہیں, اور یہاں پیچھے اجمالی قصہ اور آگے تفصیلی قصہ اللہ تعالیٰ بیان کر رہے ہیں. تو یہ کیا بات ہے کہ پہلے اجمال بیان کیا پھر تفصیل بیان کی؟ تو اس کی وجہ یہ ہے کہ پیچھے آیات میں بتلایا گیا کہ ایمان والوں پر دو قسم کے حالات آتے ہیں, ایمان والوں پر دو قسم کے, ایک تو ابتدائی حالات ہوتے ہیں, ایک حالات کی انتہا ہوتی. ایک ابتدائی حالات, کہ جب ایمان والوں پر ابتدائی حالات آئیں اور وہ وقت کے حالات کا مقابلہ کرتے کرتے تنگ آ جائیں اور ان کی عبادات میں رکاوٹ آنے لگے, تو پتہ چلتا ہے کہ پھر اس وقت انسان کو کہف کی زندگی اپنا لینی چاہیے. کہفی زندگی یعنی غار کی زندگی, اس بستی سے ہجرت کر جانی چاہیے. اور یہی سارے پیغمبروں کا شیوا ہے کہ جس وقت حالات
वहाँ ईमान पर चलने नहीं देते, इबादत पर ठहरने नहीं देते, तो उस जगह से हिजरत की। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मक्कतुल मुकर्रमा के जुल्म इंतहा को पहुँच जाए तो अल्लाह ताला की तरफ से आपको हिजरत का हुक्म दिया गया और आपने अपने सहाबा के साथ मक्कतुल मुकर्रमा से मदीनतुल मुनव्वरा हिजरत की। तो ऐसे ही असहाबे काफ ने अपने ईमान को बचाने की खातिर, क्योंकि आगे आएगा कि अगर तुम्हारे ईमान होने का पता चल गया तो ये लोग तुम्हें पत्थर मारे या क्या हालत होगी, या अगर तुमने पत्थर नहीं खाने, तुम कहते हो कि बगैर पत्थर के ईमान बचा रहे, फिर तुम्हें वो मुर्तद बना दें। तो असहाबे काफ अपना ईमान बचाने के लिए काफ के अंदर गए, गार तक पहुँचे। और फिर आगे ये इजमाली किस्सा है। और इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी हिजरत की है। और मेरे दोस्तों, नतीजा क्या निकला कि जब हिजरत की तो हिजरत के बाद अल्लाह ताला ने फतुहात के दरवाज़े खोले, अल्लाह ताला ने बहारें ही बहारें लगा दी। तो ऐसे ही अल्लाह ताला आगे किस्से में सुनाएंगे कि असहाबे काफ ने जब हमारी खातिर कुर्बानी दी तो फिर हमने उन पे हालात कैसे कुशादा कर दिए, हमने उनको क्या क्या नेमतों से नवाजा। इसी तरह सहाबे किराम को अल्लाह ताला ने हिजरत के बाद बेशुमार नेमतों से नवाजा। तो हिजरत में बरकत है कि हिजरत की वजह से अल्लाह हिदायत की राहें खोल देते हैं, एक ये बात पता चली। और इसी तरह हमें यह बात भी समझ आई कि जो उस हदीस की तरफ इशारा हो रहा है कि अगर जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया एक वक्त आएगा, अल्लाह ताला हमारी हिफाजत फरमाए, आपने फरमाया एक वक्त आएगा कि जिस वक्त कायद कायम से बेहतर होगा कि बैठने वाला खड़े होने वाले से बेहतर होगा, आपने फरमाया कि चलने वाला आहिस्ता चलने वाला वो तेज़ चलने वाले दौड़ने वाले से बेहतर होगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उस वक़्त, यानी क्या मतलब के फितने ही फितने, घर में बैठने वाला चलने वाले से खड़े होने वाले से बेहतर, चलने वाला आहिस्ता चलने वाला तेज़ चलने वाले से बेहतर। आपने फरमाया उस वक़्त अपने घर के बिस्तर को ही अपना ओढ़ना बिछोना बना ले, यानी उस वक़्त मैदान के अंदर बाहर ना निकल, फितने ही फितने। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो वक़्त आएगा कि जब सबसे बेहतरीन पेशा बकरियां चराना होगा, कि सबसे बेहतरीन कि लोग अपनी बकरियां लेकर पहाड़ों पे जाएंगे, बकरियां सारा दिन चराएंगे, उसका दूध पिएंगे और वहीं पहाड़ों पर ज़िंदगी बसर कर लेंगे ताकि उनका ईमान बचा रहे। अपना ईमान बचाने के लिए जंगलों के अंदर जाकर अपने ईमान की हिफाजत करेंगे। तो इसी तरह हमें यहाँ से भी पता चला कि अगर ईमान बचाने के लिए इंसान को बस्ती छोड़नी पड़े, हिजरत करनी पड़े, तो अल्लाह की खातिर लिल्ला फिल्ला वहाँ से निकल भी जाए। ये असहाबे काफ के किस्से में अल्लाह ताला ने हमें एक ये सबक दिया। और फिर ये भी बतला दिया कि हाँ, जब तुम अल्लाह की खातिर कूच करोगे, हिजरत करोगे, अपने घरों से निकलोगे, तो अल्लाह ताला भी तुम्हें फिर रायगा नहीं देगा। इसलिए फरमाया कि हमने हमने उन असहाबे काफ को क्या इनाम दिए, आमनू बि रब्बिहिम, जो अपने रब पर ईमान लाए थे, हमने उनके ईमान को बढ़ा दिया, हमने उनके ईमान को तरक्की दी। एक ये फ़ायदा हुआ। दूसरा क्या कि हमने उनके दिलों को मजबूत कर दिए, हमने उनको दलेर बना दिया। इसलिए कहते हैं जब बंदा हिजरत करते है तो अल्लाह उसके दिल को पुख्ता कर देते हैं, उसके दिल में ये बात नहीं आती। इसलिए जो है ना, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब उनकी वालिदा ने, अल्लाह ताला ने हुक्म दिया था कि मूसा अलैहिस्सलाम को एक लकड़ी के संदूक में बंद करके दरिया में डाल दें। अब आप जानते हैं ना कि माँ की छाती से बच्चा दूर हो जाए तो माँ जुदाई बर्दाश्त करती, लेकिन अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम जो है इसको संदूक में डाल देना, और ये भी नहीं बतलाना कि ये मेरा बेटा है, ये बात अपने दिल में छुपा के रखनी। अब देखो, संदूक में डाला, मूसा अलैहिस्सलाम को कहाँ गए, चलते चलते बादशाह के दरबार में पहुँचे, और अल्लाह ताला ने फरमाया लौला अर्रबतना अला कल्बिहा लितकून मिनल मुमिनीन, वहाँ भी रबत का लफ्ज़ इस्तेमाल फरमाया और यहाँ भी रबत फरमाया। क्या मतलब? क्या मूसा की वालिदा, अगर हम आपके दिल को मजबूत ना करते तो आप मूसा के राज को फाश कर देती। हमने ही मूसा अलैहिस्सलाम के राज को छुपाने के लिए
माँ है, माँ कष्ट बर्दाश्त करेगी, लेकिन हमने आपके दिल को मजबूत कर दिया। इसी तरह फरमाया, ए साहबे काफ, तुमने बस्ती छोड़ी, लोग छोड़े, मोहल्ला छोड़ा, सारा कुछ छोड़ के निकले, एक गार में जाके ठहरे, पर हमने तुम्हारे दिल को मजबूत कर दिया। और कैसा मजबूत किया कि बादशाह के दरबार में खड़े, इज कामू, के जिस वक्त बादशाह के दरबार में खड़े हैं और बादशाह सामने, बादशाह कह रहे हैं कि भाई तुम्हें सजा देंगे, दकियानूस कह रहे हैं तौबा कर लो, वापस आ जाओ, जैसे तुमने वाक्या सुना है, मैंने पिछले दर्स में सुनाया। तो उन्होंने क्या कहा, उन्होंने कहा रब्बुना रब्बुस समावाति वल अर्द। अब जालिम बादशाह के सामने खड़े होकर ये बात करना अल्लाह की तौफीक के बगैर कैसे हो सकते है? कि हमारा परवरदिगार तो वो है कि जो आसमानों का मालिक है, कि जो आसमान बुलंदी वाला, इतनी बुलंदो बाला आसमानों का मालिक है, और बेश बहा जमीन की नेमतों का जो मालिक है, हम तो उस परवरदिगार को मानने वाले। तुम्हारे परवरदिगार ये जो जिनको तुमने माबूद बना रखे है, इन्होंने क्या किए, ये तो एक धेले के भी काम के नहीं, और अल्लाह ताला तो सारी दुनिया का निजाम चला रहे। इसलिए हम तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, ये जुर्रत, ये इस्तेकामत, ये हक बात कहने की सलाहियत और ताकत इनके दिल में जो हमने पैदा की है, ये हमारी तरफ से, वरबतना आला कुलूब। इसलिए कि मैंने कहा था कि अल्लाह ताला जो है ना, बाज़ दफ़ा बड़े बड़े लोगों के अंदर बड़ा पुख्ता ईमान पैदा कर दे, बड़े बड़े सरदारों के सामने, बादशाह वक़्त के सामने भी डट के खड़े हो जाते कि नहीं, हक बात है, अब डटना है, अब फिसलना नहीं। कि हलाकू के आगे, मैंने शायद पहले भी आपको सुनाया था कि हलाकू के आगे, या गालिबन कोई और बादशाह था, मेरे जहन से निकल गया, कोई और था, कि उसके सामने जब उसने खड़े किया ना, तीन सफ़े बनाई, पहली सफ़, दूसरी सफ़, तीसरी सफ़, के गर्दने उड़ा दो सबकी। तो देखा कि एक बाबा जी पहली सफ़ के अंदर खड़े हुए, वो बाबा जी जब गर्दने कटने लगी, वो पहली सफ़ छोड़ के दूसरी सफ़ के अंदर चला गया, जब दूसरी सफ़ की गर्दने कटने लगी तो वो तीसरी सफ़ के अंदर चला गया। अब जब तीसरी सफ़ की गर्दनें काटते काटते बाबा जी तक तलवार आई, वो बादशाह कहने लगा ठहर जाओ। उसको कहने लगे, बाबा जी आपने धोखा दिया, पहली सफ़ से निकल के दूसरी में आए, दूसरी से निकल के तीसरी में आए, तुम्हें क्या लगता था तुम मेरे मेरे हाथ से बच जाए, तुम्हें कौन बचा सकते है? उसने कहा, हाँ एक ज़ात है जो मुझे इस वक्त भी तेरे सामने से बचा सकती है। उसने कहा, अच्छा फिर मुझे यह बता, तू वहाँ से निकल के क्यों आया? उसने कहा, मैंने पहली सफ़ छोड़ी, दूसरी में आया, मैंने कहा शायद अभी मेरी मौत का पैगाम नहीं आया, पता नहीं अल्लाह की तरफ से अभी फैसला नहीं आया, लेकिन मौत वहाँ भी आई, फिर मैं दूसरी से निकल के तीसरी तक आया, तो मैंने कहा शायद मौत यहाँ भी ना आए, अब हो सकता है अल्लाह की तरफ से मौत का फैसला आ चुका हो, और अगर अल्लाह ने मुझे बचाना हो तो अल्लाह मुझे बचा सकते हैं। कहते बादशाह ने जो है ना, खुद उसको तलवार मारने के लिए जो है इतराते हुए अपने घोड़े के ऊपर खड़े होकर जब तलवार का वार करने लगा, तो घोड़ा भिदका और बादशाह उस घोड़े के ऊपर बैठा हुआ है। जैसे ही घोड़ा भिदका, वो ज़मीन पे गिरा, उसका पांव उसकी नुकेल में फंस गया, वो जो रिकाब थी ना जिसके अंदर पांव होता है, वहाँ फंस गया, और वो घोड़ा भागता रहा, सिपाही पकड़ने के लिए भागे, वो घोड़े की स्पीड और तेज़ हो गई, वो घोड़ा भागता रहा और वो बादशाह पत्थरों से टकराते टकराते इसी तरह मर गया। और अल्लाह ने उस बूढ़े बंदे की हिफाजत फरमाई और बादशाह को जिल्लत की मौत मरवा दी। तो इसलिए फरमाया, वरबतना आला कुलूबिहिम, और हमने उनके दिलों को मजबूत कर दिया, असहाबे काफ को, क्या नौजवानों अब तुमने ये दावा कर दिया है कि हम जो है हमारा परवरदिगार। इसलिए फरमाया, इन्नल्लज़ीन क़ालू रब्बुनल्लाह, वो लोग जिन्होंने ये दावा किया है कि हमारा परवरदिगार अल्लाह है, सुम्मस्तकामू, फिर वो दावा करके हटे नहीं, डट गए, ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका, अल्लाह ने उन पर फरिश्ते नाजिल किए, और फरिश्ते उतर के कहते थे, अल्लाह तखाफू, के डरो नहीं, वला तहज़नू, घबराओ नहीं, व अबशिरु बिल जन्नतिल्लती कुंतुम तुवादून, तुम्हें उस खुशखबरी हो उस जन्नत की जिसका तुमसे वादा किया गया। आगे देखो, नहनु औलिया उकुम तिल हयात दुनिया व फिल आखिरा, हम दुनिया में भी तुम्हारे दोस्त हैं, आखिरत में भी तुम्हारे साथी हैं, वलकुम तीहा मा तश्तगी अनफुसकुम, तुम्हें जन्नत में वो मिलेगा जो तुम्हारा जी चाहे, वलकुम तीहा मा तद्दउन,
नुज़ुलम मिन गफूरुर रहीम। फरमाया ये बख्शिश वाली ज़ात, रहम करने वाली ज़ात की तरफ से मेहमान नवाजी किन लोगों के लिए के दावा कर दिया कि हमारा परवरदिगार अल्लाह, फिर डट गए। तो इसलिए मेरे दोस्तों, असल तो दीन के अंदर डटने। आज एक दफ़ा जो है दिल में आई, पांचों नमाजें पढ़ ली, दिल में आया तो कुरान की बहुत ज़्यादा तिलावत की, दिल में आया तो तस्बीहात कर ली, और अगले दिन सारा कुछ ही छोड़ दो, या चंद दिन तो ईमान वाले बने और हालात की हवा से बहक गए। अल्लाह ताला को ऐसे पसंद नहीं कि जो है कव्वा चल रहा था ना हवा के अंदर, उड़ रहा था, भाई इधर क्या है, मुझे इधर भी काम है। इधर को हवा आई तो कव्वा इधर चला गया, पूछा भाई इधर क्या हुआ, कहते इधर भी मुझे काम। इसलिए कहते कव्वे की चाल नहीं बदलना कि जिधर की हवा चले उधर ही हो जाए, बल्कि ईमान वाले तो वो होते हैं जो हवाओं के रुख अपनी तरफ फेरते हैं, जो हवाओं के रुखों पे नहीं चलते, वो तो अल्लाह और अल्लाह के रसूल के दीन पे चलते हैं। इसलिए सहाबे किराम चाहे कैसर हो, चाहे किसरा हो, चाहे बादशाहों के दरबार हो, अपनी उसी सादगी से दरबारों में जाया करते थे, किसी की कोई परवाह नहीं। इसलिए फरमाया वरबतना अला कुलूबिहिम, ये अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है। इसलिए अल्लाह से मांगना चाहिए कि या अल्लाह हमारे दिलों को पुख्ता कर दे, मजबूत कर दे, कि जिन्होंने ये कहा कि हमारा परवरदिगार तो आसमानों ज़मीनों को पालने वाला है, हम अल्लाह के माँ सिवा किसी और को नहीं पुकारें। अब देखो मेरे दोस्तों, यहाँ अगर एक और तर्जुमा करें ना, नहनु नकुस्सु अलैक नबअहुम, ये खतीबाना तर्जुमे, खतीबाना, नहनु नकुस्सु, हम बयान करते हैं, हम किस्सा सुनाएं। ये तर्जुमा देखें, जैसे मैं यहाँ दरसे कुरान दे रहा हूँ, मैं बयान कर रहा हूँ, और मैं तो एक आम आदमी हूँ, लेकिन अगर बड़े बड़े उलमा सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी जैसे गुफ्तगू कर रहे हो तो भाई लाखों का मजमा सुनेगा कि क्या बात है जी अताउल्लाह शाह बुखारी, या जैसे रायगढ़ में अभी हमारे हजरत बयान कर रहे थे तो क्या बात थी, बड़े बड़े बुजुर्ग हजरत थे। लेकिन अल्लाह ताला फरमा रहे हैं इस मजलिस की तकरीर दुनिया के मौलवी नहीं, मैं खुद तकरीर करूँगा। नहनु नकुस्सु, ऐ पैगंबर, ये किस्सा हम सुनाएंगे, हम बयान करेंगे, बस आप तवज्जो करना, हम आपके ऊपर अल्फाज खोलते चले जाएं। नहनु नकुस्सु, इसलिए कि अल्लाह ताला बयान करने वाले साहिब बयान खुद अल्लाह की ज़ात है। या अल्लाह, सुनने वाला सामे कौन है? जैसे यहाँ आप हजरात बैठे मेरी बात सुन रहे हैं, अल्लाह ताला ने फरमाया मेरे इस किस्से को सुनने वाले मोहम्मद मुस्तफ़ा है, कि महबूब हम आपको सुना रहे हैं, आपको सुना रहे हैं ये किस्सा सहाबे काफ का, नबअहुम बिलहक, और ये हक बात है, ये कोई अल्फ लैला का किस्सा नहीं है, ये लैला मजरू के किस्से नहीं सुना रहे, बल्कि ये हकीकी किस्से आपको सुना रहे हैं कि कुरान हमेशा हक बात बोलते, हक की गुफ्तगू करते। इसलिए नहनु नकुस्सु, उलमा के बयान में मौलाना इब्राहिम देउल्ला साहब ने इस सवा बड़ी बेहतरीन बात की, एक बात जो हजरत ने फरमाई, फरमाने लगे कि मजहब की मिसाल, दीन की मिसाल चक्की की सी है। चक्की होती है ना आटे वाली चक्की, आप देखें तो फरमाया चक्की के अंदर चार सिफतें होती हैं। नंबर एक, चक्की खुद हरकत करती है और खड़ी भी होती है एक जगह पर, ऐसा नहीं हरकत करते हुए चक्की यहाँ से उठ के वहाँ चली जाए, उस जगह पर साबित कदम भी होती और हरकत भी कर रही होती, चक्की ले भी रही होती है, चक्की दे भी रही होती, चक्की गंदम लेती है और आटा देती है। तो फरमाया इसी तरह दीन को लेने वालों के अंदर भी चार ही सिफतें होनी चाहिए, कि उनके अंदर क्या सिफत हो, कि उनके इल्म पुख्ता हो, साबित कदम हो इल्म के अंदर, ये नहीं है कि इधर उधर की कच्ची बातें करते हों, बल्कि हक बात करने वाले हों, उनकी गुफ्तगू मजबूत हो। फरमाया जब वो खुद मजबूत हों तो साथ साथ अपने इल्म को हरकत भी दें, दूसरों तक पहुंचने की कोशिश करें, और इल्म अपने असातिदा से लें, आगे उम्मत तक पहुंचाएं, कि चक्की की तरह इल्म ले भी, इल्म दे भी, और ख़ुद भी इल्म पर साबित कदम रहें, अटकल पच्चू से बातें ना हों, बल्कि सही सही पक्की पक्की बातें। इसलिए गुजारिश की जाती है कि कुरान का दर्स भी इसीलिए कि हम कुरान के किस्से सुनकर कुरान की अहादीस की बातें करें, अपने पास से इधर उधर के किस्से सुनाने की बजाय जितनी हक बात करेंगे हमारी गुफ्तगू में उतनी तकवीयत आए। नहनु नकुस्सु अलैका नबअहुम बिलहक़, कि हम आपके सामने
हक बात बयान करेंगे कि चंद नौजवान थे जो अपने परवरदिगार पर ईमान ले आए और फिर हमने उनके ईमान को बढ़ा दिए। इससे पता चलता है कि ईमान का बढ़ना अल्लाह के यहाँ मकसूद है। सिर्फ बस इतना ईमान काफ़ी है कि जी हम नमाज रोज़ा पे लगे हुए हैं, इतना ईमान काफ़ी नहीं, बल्कि इस कदर आला सतह का ईमान अल्लाह के यहाँ चाहिए कि अगर तलवार भी सर पे रख के कहा जाए कि दीन छोड़ दे तो ये कहे कि हरगिज नहीं, मुझे तलवार के वार खाना तो आसान है लेकिन कलमे हक से छोड़ना आसान नहीं। तो मेरे दोस्तों, जो बंदा बिस्तर ही ना छोड़ सकता हो तो वो तलवार के वार कैसे खाए? बंदा अपने सर को सुन्नत के मुआफिक ना बना सकता हो तो दीन की खातिर गर्दन कैसे कटवाए? इसलिए आज तो हम जो है बहुत हल्के हल्के ईमान लेके फिर रहे हैं। अल्लाह हमें ईमान की बढ़ोतरी नसीब फरमाए। इसलिए ईमान की ज़्यादती मकसूद है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने बुखारी में कई बाब बांधे हैं, अल ईमान यजीद व यनकुस, के ईमान बढ़ता भी है ईमान घटता भी है, कि ईमान को बढ़ाएं हम। सहाबा किराम बाकायदा ईमान के मुज़ाकरे किया करते थे कि आओ थोड़ी देर बैठ के अल्लाह की ज़ात पर ईमान की बातें करें। या अय्युहल्लज़ीना आमनू आमिनू, ए ईमान वालो तुम अल्लाह पर ईमान ले आओ। क्या मतलब ईमान तो या अल्लाह ले आए, यानी अल्लाह ताला ये कहना चाहते हैं कि ज़ुबान से ये कहना कि मैं मुसलमान हूँ, दिल से तस्दीक कर देना कि या अल्लाह मैं आपको खुदा एक मानता हूँ, सिर्फ इतना काफ़ी नहीं है बल्कि इससे आगे अल्लाह के यहाँ ईमान मतलूब है। ए ईमान वालो तुम ईमान ले आओ। आज हम कितनी आसानी से कह देते हैं कि जी हम तो अल्हम्दुलिल्लाह बड़े पक्के सच्चे मुसलमान हैं, जाके तबलीग किसी और को करो। भाई हम तो कैसे मुसलमान हैं, हम ऐसे मुसलमान हैं कि जिनको इकबाल कहते हैं कि यहूद भी देख के शर्माते हैं कि ये मजहब इस्लाम है, कि जिसके ये मजहब इस्लाम के मानने वाले पैरोकार के जिन पर अमली शक्ल में मजहब नज़र नहीं आता। तो इसलिए भाइयों बात यह है कि ईमान हो और ईमान अल्लाह के यहाँ बढ़िया आला से आला ईमान बन जाए। और बतना आला कुलूबिहिम, हमने उनके दिलों को मजबूत कर दिया कि जिस वक़्त उन्होंने कहा, देखो दिल, ये अरबी में दिल को कल्ब कहते हैं, कल्ब, इसलिए यहाँ से अरबी का फ़र्क देखो। कहते हैं तजवीद का सीखना इसलिए ज़रूरी है कि अरबी की फसाहत बलागत के अंदर छोटी छोटी बातों में बड़ी बड़ी गलतियाँ हो जाती हैं। अब मोटा काफ है ना, कल्ब, काफ के साथ क्या कहा, कल्ब, ये अरबी में दिल को कहते हैं। और यही आगे आएगा बारीक काफ के साथ कल्ब, कल्ब अरबी में कुत्ते को कहते हैं। अब दिल कहाँ तो कुत्ता कहाँ, माजल्ला अगर हम यहाँ पढ़े लो वरबतना आला कुलूबिहिम बारीक काफ के साथ, तो क्या मतलब हमने कुत्तों को बांध दिए। हालांकि अल्लाह ताला क्या फरमा रहे, हमने दिलों को बांध दिया, हमने दिलों को मजबूत कर दिया। इसलिए अरबी के अंदर कल्ब और कल्ब में इतना फ़र्क है। और कल्ब अरबी में कल्ब, दिल को कल्ब क्यों कहते हैं, कल्ब का माना होता है उलटना पलटना। यह इंसान का दिल हर वक्त उलटता पलटता रहता है, कभी इधर कभी उधर, कभी इधर कभी उधर। इसलिए बाज़ दफ़ा लोग कह देते हैं एक दिल करता है कि ये काम कर लूँ, एक दिल करता है ये काम ना करूँ। हालांकि दो दिल थोड़ी होते हैं, दिल तो एक ही होता है, लेकिन वही दिल कभी इधर पलटते हैं कभी इधर पलटते हैं, तो ये पलटता रहता है इधर कभी उधर। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सबसे अहम तरीन इंसान के जिस्म का लौथड़ा वो ये दिल है, अगर ये सही हो जाए तो सारे का सारा बदन दुरुस्त हो जाता है। इसको आपने खुसूसी तौर पर, और आपकी दुआ है या मुकल्लिबल कुलूब, ए दिलों को पलटने वाले अल्लाह, सब्बित कुलूबना अला दीनिक, हमारे दिलों को दीन पर साबित कदम रखते। या मुसर्रिफल कुलूब, ए दिलों को फेर देने वाले अल्लाह, सर्रिफ कुलूबना इला ताअतिक, हमारे दिलों को अपनी इताअत की तरफ फेर दे। इसलिए वरबतना अला कुलूबिहिम लकद कुलना इदन शतता, तो आ गई भाई बात, आगे फरमाया हा उलाए कौमुन तखदु मिन दूनिही आलिहा, ये हमारी कौम है कि जिन्होंने एक अल्लाह की ज़ात को छोड़कर कई खुदा बना रखे हैं, और कई खुदा बनाने पर इनके पास कोई दलील तो हो, कोई बाज़े बात तो हो, लेकिन मुशरिकीन के पास कभी दलील नहीं हुआ करती। जो मुशरिक होते हैं उनके पास दलील नहीं होती, डकोसले होते हैं, इसलिए कि वो क्या कहेंगे
कि वजदना आबाअना, हमने अपने बाप दादा को पाया था कि वो इस तरह की बातें करते थे, और कोई दलील नहीं होती। तो इसलिए फरमाया फमन अज़लमु मिम्मन इफ्तरा अलल्लाहि कदीबा, उससे बड़ा जालिम कौन हो सकता है जो अल्लाह पर झूठ बांधे। और यहाँ से मेरे दोस्तों एक और नुक्ते की बात इन आयात के अंदर हमें पता चली है कि यहाँ अल्लाह ताला ने फरमाया फितियतुन। फितियतुन अरबी में कहते हैं नौजवान को, जिस तरह जो है शाब होता है ना, अरबी के अंदर एक लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं शाब, शाब भी कहते हैं नौजवान को। इसी तरह अरबी के अंदर फितियतुन नौजवान को कहते हैं, फता तेई नौजवान। इसी तरह शाबतुन शाब, ये भी नौजवान को कहते हैं। तो असल इससे क्या पता चला कि अल्लाह के यहाँ सबसे बेहतरीन और पसंदीदा इबादत वो जवानी की इबादत है। तो इसलिए फरमाया कि वो नौजवान थे, और के नौजवान जो हैं वो अल्लाह के यहाँ पसंदीदा हैं। इसलिए मेरे दोस्तों कहा जाता है कि नौजवानों का दीन के अंदर लगना ये दीन की सुबह की निशानी, कि नौजवानों का लगना ये दीन के अंदर दीन की सुबह की निशानी है। कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी जो सबसे पहले ईमान लाए वो नौजवान तबका, हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह अन्हु नौजवानों में थे, बड़ी उम्र के थे बेशक 40 साल के, लेकिन 40 साल की उम्र का भी उस वक़्त अरबों के अंदर जवान तसव्वुर करते, जवानों के अंदर थे आप बड़ी उम्र के। इसलिए कि अल्लाह के यहाँ सबसे बेहतरीन, बल्कि मैं एक दिन पढ़ रहा था कि इब्तदाए इस्लाम के ज़माने में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो इस्लाम लाने वाले बूढ़े हैं वो 13, 25 या 27 के करीब हैं, बाकी ज़्यादातर नौजवान तबका इस्लाम लाए। नौजवानों का इस्लाम के अंदर आना बहुत बड़ी निशानी है, बहुत बड़ी सुबह की बात है कि नौजवान सहारा देते हैं। इसलिए कुरान के अंदर अल्लाह ने तीनों हालतें, बचपन की हालत भी बयान की, जवानी की भी, बुढ़ापे की भी। बचपन की ज़िंदगी पुख्तगी नहीं होती, इसलिए इंसान कोई बहुत बड़ा काम नहीं कर सकता। बुढ़ापे के अंदर काम करना चाहता है, कुव्वत साथ नहीं देती, इसलिए इंसान बुढ़ापे के अंदर कोई इनकलाबी काम नहीं कर सकता। ये जवानी होती है जो इनकलाबी काम करने का वक़्त होता है। इसलिए फरमाया कि क़यामत के दिन अल्लाह के अर्श के साए के नीचे जो 7 लोग होंगे, उनमें से एक वो होगा शाबुन नशा फी इबादतिल्लाह, वो नौजवान के जिसने अपनी नौजवानी अल्लाह की इबादत में सर्फ की हो, वो नौजवान भी क़यामत के दिन अल्लाह के अर्श के साए के नीचे होगा। इसलिए भाइयों, नौजवानी को खूब अल्लाह के रास्ते पे लगाना कोशिश करें कि जवानी के अंदर, देखो कहते जवानी में इबादत करना ये पैगंबरों का शेव है, बुढ़ापे के अंदर तो बेड़िया भी बुजुर्ग बन जाता है। इसलिए जो है कोशिश क्या करें कि इंसान जवानी जिसके अंदर हर चीज़ कर सकता है, गुनाह हर किस्म का गुनाह मुयस्सर है, हर किस्म की ख्वाहिश सर्फ कर सकता है, उस वक़्त अपनी जवानियों को अल्लाह के रास्ते पे लगाना ये अल्लाह ताला को बहुत पसंद है। तो इसलिए अल्लाह ताला ने यहाँ ख़ास तौर पर बताया इन्नहुम फितयतुन, के वो नौजवान थे। और आखिरी गुजारिश ये है कि असहाबे काफ के किस्से से उलमा ने, जगह जगह हम पढ़ेंगे असहाबे काफ के किस्से से, अल्लाह ताला जो उलमाए किराम है उन्होंने करामात के हक होने पर इस्तदलाल किए। करामातुल औलियाई हक़ुन इंदा अहले सुन्नत वल जमाअ, अहले सुन्नत वल जमात के नज़दीक औलिया किराम की करामतें बरहक हैं। ये फ़र्क याद रखें कि मौजज़ा, हम वो चीज़ मौजज़ा कहते हैं जो पैगंबर से खिलाफ आदत काम जाहिर हो जाए, वो काम जो आदतन करना नामुमकिन हो पैगंबर के हाथ से सादिर हो जाए उसको मौजज़ा कहते हैं। और वही काम अगर किसी वली के हाथ पर जाहिर हो जाए तो उसको करामत कहते हैं। और वली हमारे नज़र में वही है, जैसे कुरान ने कहा इन औलियाउहु इल्लल मुत्तकून, वली तो वो होते हैं जो तकवे की ज़िंदगी गुजारने वाले होते हैं। अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून अल्लदीना आमनू व कानू यत्तकून, के वली वो होते हैं जो ईमान और तकवे की ज़िंदगी गुजार। अगर वो वली नहीं है और उसके काम पर कोई, उसके हाथ पर कोई ऐसा वाक़या सादिर हो जाए, जैसे लोग आजकल हाथों से सुइयां निकाल निकाल के दिखाते हैं, और जनाब कोई नए नए काम करके, अव्वलन तो वो शोबदा बाजियाँ होती हैं, और अगर हकीकत भी हो तो उसको करामत नहीं कहते, उसको इस्तदराज कहते हैं। इस्तदराज क्या है कि
कि अल्लाह ने इसको ढील दे रखी है कि ये तोबा कर ले वरना मैं कल इसको पकड़ लूंगा। इस्तिदराज कहते हैं ढील को। तो इसलिए करामाते औलिया पर हक है कि असहाबे काफ पैगंबर तो थे नहीं, ये मिर्जा इंजीनियर और इस जैसे जो आजकल नौजवान बाजार में आए हुए ना, ये सारे करामात का इनकार करते हैं, कहते करामात है ही नहीं। हम झूठी करामतों को नहीं मानते कि चरस पी के बंग पी के कोई कहे मेरे से करामत सादिर हो गई है, वो मैंने बता दिया कि वो इस्तेदराज है। लेकिन सही करामत ये तो कुरान से, अहादीस से, पैगंबर से, सहाबा से सबसे साबित है कि असहाबे काफ का सारा किस्सा ही करामात है। देखो ना, 309 साल तक सोए रहना ये करामत नहीं, और 309 साल तक बगैर खाए पिए सोए रहना ये करामत नहीं, और खुली गार के अंदर सोना कि जिसमें सूरज की शुआएं दाखिल नहीं होती थी, साया ही साया रहता था, ये करामत नहीं। और फिर वहां थकावट ना होना, उठने के बाद कहना कि आधा दिन सोए, ये करामत ही तो है। और फिर बगैर खाए पिए सोए रहना, और फिर इतने सालों के बाद उठना और उठने के बाद फिर उनका गायब हो जाना, ये करामत नहीं है। तो और के ये सब करामात हैं। और ये इससे हजरत मरियम जो है पैगंबर थोड़ी थी, अल्लाह की वलिया थी। हजरत मरियम के पास कालत या मरियम अन्ना लकी हाजा, ए मरियम ये तेरे पास बेमौसमे फल कहाँ से आए? हजरत जकरिया अलैहिस्सलाम पूछने लगे। उन्होंने क्या कहा? हुआ मिन इंदिल्ला, ये तो अल्लाह की तरफ से मेरे पास फल आए, तो ये करामत ही तो है। हजरत मरियम पैगंबर थोड़ी थी, लेकिन हजरत मरियम के पास अल्लाह बेमौसमे फल भेजते थे, तो ये करामत है। और फिर कुरान कहते हैं कि हमने हजरत मरियम के नीचे नहर जारी कर दी, वहुज़ी इलैही कि बिजिदइ नखला, और वो जो खुश्क खजूर का दरख्त था, हमने उस खजूर के दरख्त को सरसब्ज बना दिया, उस पर खजूरें लगा दी, ये करामत नहीं है। तौर के नहर का बहना, खजूरों का गिरना, ये बहुत बड़ी करामत है। तो इसलिए ये सब करामात, आसक बिन बरखिया का बल्कीस का तख्त पलक झपकने से पहले लाकर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के सामने रख देना, ये करामत नहीं है। तौर के इसलिए कुरान करामात से भरा पड़ा है। अहदीस बड़ी आखिरी एक बात छोटी सी हदीस भी एक सुना दूं, सहाबा की करामत भी सुना दूं आपको। लोग कहते हैं ये उलमाए देवबंद और इस तरह के लोग अपने पास से करामते बनाते रहते हैं। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अमीरुल मोमिनीन थे। छोटा सा वाक्य है, फिर बात समेटते हैं। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अमीरुल मोमिनीन थे। आप मिंबर पे बैठे हुए, मैदान जिहाद के अंदर सहाबा लड़ रहे हैं। एक लश्कर के अमीर थे हजरत सारिया। हजरत सारिया लड़ते लड़ते आपको मैदान जिहाद में शिकस्त होने लगी। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला मिंबर पे बैठे हुए हैं। आपको मिंबर पे बैठे बैठे अल्लाह ताला ने सारे रस्ते हटाकर वो मैदान जिहाद दिखाया। लड़ कहाँ रहे थे? हजरत उमर फारूक बैठे हैं मदीना मुनव्वरा में मिंबर नबवी पर, और सहाबा लड़ रहे हैं इराक के अंदर। इराक ईरान के साथ है, कोई 250-300 मील से के करीब सफर बनता है। तो उतने फासले पर वहाँ लश्कर लड़ रहा है, और वहाँ कोई मोबाइल नहीं था, कोई ऑनलाइन कॉल का सिस्टम नहीं था। हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह तआला ने मैदान को देख कर कहा, या सारिया अल जबल अल जबल, ए सारिया तुम अपने पीछे पहाड़ को पकड़ो। यानी तुम्हारी गलती ये है कि तुमने पहाड़ को अपनी पुश्त के पीछे नहीं किया, लिहाजा पहाड़ को अपनी पुश्त के पीछे करो, तुम्हें अल्लाह फतह दे दे। हजरत सारिया फरमाते हैं कि मदीना मुनव्वरा में मिंबर नबी पर हजरत उमर फारूक की कही हुई ये बात मैंने इराक के अंदर मैदान में खड़े होकर सुनी, कि मुझे प्याई नहीं ही आवाज़ सुनी, या सारिया अल जबल अल जबल, और इतनी वाजे सुनी कि मैं सुन के समझ गया कि ये आवाज़ तो हजरत उमर की है। और फिर फौरन मैंने मैदान जिहाद के अंदर पहाड़ को अपने पीछे किया और लड़ना शुरू किया, अल्लाह ने फतह अता फरमा दी। और जब वापस आए हजरत उमर रदी अल्लाह तआला से पूछा, आपने फरमाया वाकई मैंने मिंबर नबवी पे खड़े होकर ये कहा था, या सारिया अल जबल अल जबल। तो इससे बड़ी करामत क्या हो सकती कि अल्लाह ताला ने कितने लंबे फासले को समेट के रख दिया। तो इसलिए करामात अउलिया पर हक है, लेकिन जाली करामात को हम भी नहीं मानते। और ये बात भी हम कहते हैं कि करामात वली के हाथ पे जाहिर तो होती हैं, लेकिन होती अल्लाह के हुक्म से है, अल्लाह की ताकत और कुदरत से होती हैं। इसलिए ईसा अलैहिस्सलाम ने भी कहा था कि मैं ये जितने भी मौजदे हैं बिइज़्निल्लाह सब अल्लाह के हुक्म से करता हूँ। अल्लाह जल्ला जलालू हम सबको